गाइस, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि बढ़िया होंगे। अभी देख सकते हैं ये जो आपके सामने जो मशीन दिखाई दे रहा है, ये राजश्री गुटखा का जो पॉकेट होता है उसी का ये पन्नी बनाता है। अभी देखिए इधर रोल लगा हुआ है इसमें मशीन में। अभी मशीन बंद पड़ा हुआ है। अभी दिखाते हैं ये कैसे बनाता है। देखिए ऊपर से पूरा रेलिंग होते हुए इधर के साइड जा रहा है। अभी ये न्यू मशीन आके यहाँ शिफ्ट हुआ है हमारे कंपनी में, जो राजश्री गुटखा का पॉकेट बनाता है। और यहाँ से बन के फिर और दूसरा मशीन में जाके और कुछ इसमें बनता है। देखिए अब इस पे दिखा रहे हैं जो कि राजश्री लिखा हुआ है। और ये जो मशीन है न्यू है, अभी यहाँ आके शिफ्ट हुआ है। अभी आज संडे था तो बंद है। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट ब्लॉग में।